গোপন সূত্রের ভিত্তিতে অভিযান চালিয়ে শিলচর রামনগর এলাকা থেকে তিরিশ লক্ষ টাকার পুস্ত উদ্ধার করল কাছাড় পুলিশ শিলচর রামনগর এলাকায় বেআইনি আদান প্রদান হওয়ার খবর পেয়ে সদর থানার পুলিশ আধিকারিকরা এলাকায় অভিযান চালিয়ে আটশো ব্যাগ পুস্ত উদ্ধার করতে সক্ষম হয়েছে উদ্ধার হওয়া পুস্তগুলো পুলিশ জব্দ করেছে আইনি ধারামতে মতে ব্যবস্থাপনা গ্রহণ করা হবে বলে জানিয়েছেন অতিরিক্ত পুলিশ সুপার যে গোদাম থেকে অবৈধ ভুসাগুলো উদ্ধার করা হয়েছে সেই গোদামের মালিক ইফতিকার আলী নামের এক ব্যক্তি সে রামনগর এলাকার বাসিন্দা বলে জানিয়েছেন অতিরিক্ত পুলিশ সুপার উদ্ধার হওয়া অবৈধ পুস্তর কালো বাজার মূল্য তিরিশ লক্ষ টাকা হবে বলে অনুমান পুলিশের রামনাগর এরিয়া के आसपास हमें एक खबर मिला कि इसी जगह पर अवैध रूप से कॉपी सीट्स का स्टोरेज और बड़ी मात्रा में स्टोरेज किया जा रहा है और उसको फिर अवैध रूप से ही वहाँ से ट्रांसपोर्ट किया जाता है ये खबर मिलते है कि साथ ही सिलचर सदर थाना पुलिस के अधिकारियों ने इस पर एक्टिंग करते हुए उस जगह में रेड किया और रेड करने के साथ साथ हमको वहाँ अट्ठारह बैग कॉपी सीट्स के मिले जिसको लॉफुली सीज किया गया है और आगे कार्रवाई के लिए सुसंग सुसंगित सुसंगतारा धाराओं के अंतर्गत कार्यवाही की जा रही है और जो जिसका गोदाम है जिसके गोदाम से हमको मिला उस आदमी का नाम है इफ्तिकार अली जो कि रामनगर एरिया का ही रहने वाला है और आगे की कार्यवाही जारी कर दी गई है कुछ भी आगे का इंफॉर्मेशन मिलने से हम आपको अपडेट करेंगे बीस लाख के आसपास का सामान है इसका ब्लैक मार्केट में वैल्यू बीस लाख के आसपास होगा क्योंकि ये लीगली ट्रांसपोर्ट किया जाता है इसीलिए तो बाहर ले जाने का कुछ लोगों का प्लेंट है हाँ वो चीज़ अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है कि कहाँ ले जाते हैं और कहाँ से लाते हैं तो वो लिंकेज मिलने से हम उसका आगे भी कार्रवाई करें करेंगे।